आपको दिखा रहे हैं कि भारतीय ट्रेन में किस तरह से लोग सफ़र करते हैं। आप देख सकते हैं कितनी भीड़ है, बैठने की जगह नहीं है, लोग खड़े होके, ना उतरने की जगह है ना चढ़ने की जगह है, किसी तरह से एडजस्टिंग करके लोग चलते हैं। ये ट्रेन है मालदा टू क्यूल इंटरसिटी। इस ट्रेन में इसी तरह से भीड़ होती है। रेलवे को चाहिए साहेबगंज से भागलपुर के लिए एक और ट्रेन देना चाहिए।